जीवन में कुछ बातों पर गौर करिए, अपने व्यक्तित्व को सुधारिए, शांत स्वभाव वाले व्यक्तित्व बनिए। जिंदगी में हर किसी को जवाब देने में और अपने आप को सही साबित करने के लिए वक्त जाया मत कीजिए। हर किसी के सामने अपने आप को सही साबित मत कीजिए, क्योंकि लोग जिन्हें आप जरूरत से ज्यादा वक्त और इज्जत देंगे वो आपको फालतू समझेंगे। ऐसा व्यक्ति बनिए जो दर्द में भी मुस्कुराता हो। अपने आप को समय दीजिए, अपने लिए जीना सीखिए, अपने आप को खुश करिए। एक बात ध्यान रखिएगा, जिंदगी में सबसे मुश्किल कामों में से एक काम होता है स्वयं को खुश कर पाना। हम जिंदगी में दूसरों को खुश कर सकते हैं,